दोस्तों, क्या आपको पता है डोना ग्रिफिथ्स ने जो नॉन स्टॉप छींका था तो वो कब से और कब तक छींकी थी? तो देखिए, वो 13 जनवरी 1981 से छींकना स्टार्ट की थी और नॉन स्टॉप 16 सितंबर 1983 में बंद हुआ था। और वो जब 2 साल लगातार जो छींकी थी तो वो बस रात में उसकी छींक रुकती थी, नॉन स्टॉप। अगर ये फैक्ट सुनकर आपको हैरानी हुई तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।